आज मैं बना रही हूँ सर्दियों में काम आने वाली बहुत ही अच्छी एक होममेड रेसिपी है। ये एक आयुर्वेदिक रेसिपी है। इसको हम सभी यूज़ कर सकते हैं, इसका कोई नुकसान नहीं है। तो ये हल्के फुल्के कफ़ और कोल्ड के लिए है, जैसे कि अब सर्दी का मौसम आ रहा है तो उसके लिए ये हम पहले ही बना के रख लेंगे। इसके लिए हमें चाहिए अदरक, लौंग, तेज़पत्ता, नींबू और शहद। तो इसके लिए हम पानी उबाल लेंगे। पानी के साथ बनाना है हमें इसको। जैसे कफ सिरप होता है, खांसी की दवाई, हमें ऐसे बना के रख लेना है इसको। तो हमें उन दवाइयों से बचने के लिए अपने घर पे थोड़ी बहुत सर्दी खांसी के लिए ये बना के रख लेनी चाहिए। ये बहुत यूज़फुल है सर्दियों के लिए। इसके लिए मैंने अदरक को छील लिया है, छिलकों को हटा लिया है बिल्कुल, क्योंकि ये मैं ज़्यादा टाइम के लिए बना के रख रही हूँ तो इसलिए इसमें साफ़ सफाई का ध्यान रखना है। छिलकों की वजह से जल्दी ख़राब हो सकता है। तो छिलके मैंने अलग रख लिए हैं। और ये 4 मैंने बड़े बड़े तेज़ पत्ते ले लिए हैं। इनको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे और इनको वॉश कर लेंगे। पानी में इनको भिगो लें 2-3 मिनट के लिए। ज़्यादा टाइम के लिए ना भिगोएं, नहीं तो इनका सारा फ्लेवर निकल जाएगा इसमें। पानी में भिगो के इनको थोड़ी देर के लिए मसल के इसको वॉश कर लें, छान लें एक बर्तन में। तो मैं छलनी की हेल्प से छान लूँगी इनको, पत्तों को। तो जो भी इनके ऊपर धूल मिट्टी होगी वो हट जाएगी, क्योंकि हमें ये पीना है। और एलर्जी जो हल्की फुल्की हो जाती है सर्दियों में, उसके लिए हम बना रहे हैं, तो इसमें साफ़ सफाई का ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। तो ये पानी अलग करके अब साफ़ पानी से एक बार और धो लूँगी मैं इसको। इस पानी में मैंने भिगो के रखा था, उसको फेंक दिया है। एक बार रनिंग वाटर से और हम इसको वॉश कर लेंगे अच्छी तरह। तो ये धो लिया है और पानी भी उबल गया होगा। पानी चेक कर लेते हैं। पानी अभी थोड़ा कसर है, उबलने वाला है। तो जब पानी अच्छी तरह से उबलने लग जाएगा तभी हमें ये सब चीज़ें इसमें डालनी है। ये 1 कप पानी मैंने लिया है। नापने के लिए, अंदाजे के लिए मैंने आपको वो नेस्कैफ़े वाला कप दिखाया, उसमें जितना पानी आता है उसके अकॉर्डिंग। ये अदरक का एक 2 इंच का टुकड़ा था, उसको छोटा छोटा काट लिया है। तो अदरक को आप अपने हिसाब से कैसे भी काट लें, बस उसको छोटा काटना है ताकि उसका अच्छी तरह सारा अरक निकल जाए अदरक का। और ये वॉश किए हुए तेज पत्ते डाल दिए हैं। ये जो अदरक को हमने छील के रखा है, इसको भी अच्छी तरह धो के ही छीला है। तो इनको हम चाय में यूज़ कर सकते हैं। बहुत अच्छी खुशबू आएगी चाय में इसकी, अदरक के छिलकों की। और ये 7 लौंग हैं। तो लौंग भी हम सारी चीज़ें डालने के बाद फिर इसमें लौंग डाल देंगे। और ये हल्के फुल्के खांसी, कफ, कोल्ड के लिए बहुत ही लाभकारी एक काढ़ा है जो आप घर पे बना के रख सकते हैं। और सर्दी के लिए ये सर्दी में बहुत ही यूज़फुल है। तो इसको बच्चों को जैसे खांसी हो जाती है या फिर बड़ों को भी हो जाती है, तो थोड़ी बहुत उसमें हम इसका यूज़ कर सकते हैं। इससे बहुत आराम लगता है। इसको हमें उबाल के आधा कर लेना है। जब तक ये उबल के आधा ना हो जाए और इसका कलर ना चेंज हो जाए, तब तक हमें इसे उबालते रहना है। अभी थोड़ी देर और उबालना पड़ेगा इसको। तो उबलते उबलते जब तक ये आधा हो जाएगा करीब, ये तेज पत्ते उबल के अपने आप ऊपर आने लग जाएंगे। उबलते उबलते ये आधा हो चुका है। इसको ढक के उबालना है, नहीं तो इसका सारा वो उड़ जाएगा। ढक के उबालने से इसके अंदर ही रहेगा इसका सारा फ्लेवर, सारी चीज़ों का। तो अब ये उबल चुका है अच्छी तरह से, आधा भी हो गया है और इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो इसको हम ढक के रख देंगे और नेचुरली इसको ठंडा होने देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसे एक बर्तन में छान लेंगे। छलनी की हेल्प से हम इसे छान लेंगे और इसको हम स्टोर करके रख लेंगे एक किसी बॉटल में या ग्लास में, जिसमें आपको लगे सही है उसमें आप इसको रख लें। और ये 7-8 दिन तक बिल्कुल नहीं ख़राब होगा। तो इसे हमें एक ग्लास में या एक छोटी कप वगैरह में हम ले लें। 2 चम्मच इसको डाल लें और 1 चम्मच इसमें नींबू का रस और आधा चम्मच शहद मिक्स कर लें इसके अंदर। और तब जिसको कफ और खांसी की प्रॉब्लम है उनको ये दे दें। दिन में 2 बार दे दें ये, और उसके बाद कुछ आधे घंटे तक खाएं ना, तो खांसी में आराम लगेगा और कफ भी सारा बाहर आ जाएगा।
तेज पत्ते की वजह से सारा कफ बाहर निकल जाएगा। तो ये अदरक को मैंने छान के अलग कर लिया है। अदरक में हम नींबू और नमक डाल के इसको भी यूज़ कर सकते हैं पिक्कल की तरह। इसको फेंके ना। और ये लौंग को हम अपने किसी राइस में या फिर चाय में भी यूज़ कर सकते हैं, उसमें से छान के। और इन सब चीज़ों का यूज़ भी हो जाएगा। और ये सभी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होती हैं सर्दियों में। तो आप बना के ये ट्राई करें काढ़ा, और छोटे मोटे कफ और कोल्ड को दूर रखें अपने आप से।